HVAC में ग्रोथ स्लो हो रही है, तो ये 3 स्किल्स बहुत मस्त होता है। स्किल नंबर 1, ड्राइंग रीडिंग। अगर आप ड्राइंग सही से नहीं समझ पा रहे हो तो आपका ग्रोथ रुक जाएगा। स्किल नंबर 2, बेसिक डिजाइन अंडरस्टैंडिंग। सिर्फ साइट का काम इनफ नहीं है, आपको सिस्टम के लॉजिक को भी समझना पड़ेगा। स्किल नंबर 3, सॉफ्टवेयर स्किल्स। रिविट या BIM टूल का एक्सपोजर आज के टाइम पे बहुत ज्यादा हो गया, ऑटोकैड से भी ज्यादा। ज्यादातर इंजीनियर्स यही पे आकर के अटक जाते हैं। साइट स्ट्रांग होता है लेकिन डिजाइन और लॉजिक उनका बहुत वीक होता है। मैंने डिटेल में इसके ऊपर फुल वीडियो बनाई है, पिन लिंक मैंने कमेंट में डाल दी है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर के चेक कर लो।